वेलकम टू अनदर गेमिंग वीडियो। क्या हाल चाल है आपके? एक ब्रांड न्यू व्लॉग में वेलकम करते हैं गाइस। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोग एक नई गाड़ी लेने वाले हैं। पिछले व्लॉग में आपको मैंने बताया ही था, तो हमने ले ली है नई गाड़ी। अबू बकर ने भी और मैंने भी। मैं यूज गाड़ी कार और अबू बकर ने जब उसमें थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन की थी, तो वो सारा कुछ बताऊंगा। तो गाइस मैं आपको अपने रवायती अंदाज में गाड़ी बताऊंगा, जैसे मैं हर आपको सरप्राइज बताता हूँ। गाइस बहुत अच्छी गाड़ी लग रही है मेरी। अबू बकर ने बिल्कुल नई डब्बा गाड़ी जो चेंज नहीं है, सारी नई है। अबू बकर आप चेंज करोगे ना, मॉडिफाई करोगे ना? करूंगा। क्या सोच रही हो, क्या क्या करोगे? कलर चेंज करूंगा। बाकी मैं आपको बता दूंगा। गैस अबू बकर ने मेरी गाड़ी रिपेयर कर दी थी और हमें उस दे दी थी। मैं नहीं सोचा कि ब्लॉग नहीं बनाया, तो बस जाके बेच देंगे और अभी आपको सीधा नई गाड़ी की सरप्राइज देंगे। गैस आपने बताना है कि नई गाड़ी कैसी लगी, और मैंने जो वादा किया था वो पूरा किया। गैस एक नई ड्रिफ्ट आ रही है। यहाँ पे हम पहुंचे, आहिस्ता आहिस्ता दिखाऊंगा। कलर नजर आया? गैस आपको नजर आई? देखिए अबू बकर गया ना, तो उसने कार से, जैसे मैंने आपको बताया था, मेरी सेकंड हैंड कार है, तो अबू बकर की बिल्कुल नई डबल गाड़ी है। चलो चलते हैं। गैस जैसे कि मैंने आपको बताया, ड्रिफ्ट आपने करना है। अब आपको बताता हूँ कि गाड़ी जो इसमें चेंजिंग्स है, मैं आपको सारी बताता हूँ। उतरते हैं गाड़ी से नीचे, जब देखिए पुलिस बाहर लाइट और मेरी गाड़ी चलो बकरी की गाड़ी बताऊँ। बकरी की गाड़ी को बताऊँ सिर्फ इसमें कलर चेंज है, इसका कलर जेन्युइन है। बाकी सारी खराब गाड़ी है। गाइस के पास करने वाले कोई शोरूम वाले भी ना मतलब गाइस अभी वाइट कलर की मजेदार एक्सेंट है, उसमें लगी हुई है। साथ है बार लाइट, पिछले में साथ है बार लाइट, टिल्टेड है स्टेयरिंग व्हील और स्ट्रेट पाइप। बस ये कुछ हुआ है इसमें। मैं आपको थोड़ी ड्रिफ्ट कर रहा हूँ वो बकर। चलो गाइस अब ड्रिफ्टिंग करता हूँ ना। वो बकर आप इधर आ रहे हो? आपकी गाड़ी तो फ्रंट व्हील है, मेरी रेयर व्हील गाड़ी है। गैस वैसे थोड़े अभी ये टायर है ना, बिल्कुल बिल्कुल नई वाली कंडीशन में। मैं आपको कल बिल्कुल नए नए टायर बताऊंगा, लेकिन गाइस जल्दी चलते हैं, लगता है तो बकर आप कल चलते हैं ना। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ क्या कर रहा हूँ। बकर की गाड़ी को मॉडिफाई कर रहा हूँ। यस गाइस, अबू बकर ने बोला कि मुझे मेरी गाड़ी मॉडिफाई चाहिए। क्यों अबू बकर? जी। तो इसलिए मैं करूँगा अबू बकर की गाड़ी मॉडिफाई। तो मिलेंगे आपसे कल, अभी के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।